18. It is the second chapter of your English book. Okay. The name of Rip Van Winkle. Okay. Rip Van Winkle. Okay. First we read loudly. Then we explain what the book is written. Then we discuss another things. Okay. Let's start. The reading is, Rip Van Winkle was the most popular man in his little town. Okay. No one in town had a bad things to say about him, but Rip was very lazy. He hated to do chores and was very good at getting out of them. Once Mrs. Winkle had given him a broom, okay, and told him to sweep the bedroom. When she came back to check, she saw that he was outside in the yard, flying their bed covers like a kite. Okay, there was nothing Rip liked better than a nice nap in the middle of the day. Whenever his wife caught him napping, she would start yelling at him and would call him lazy and useless. One sunny afternoon, Mrs. Winkle told her husband to go into the woods and chop some firewood. He took his axe with a handle made of wood and marched off. He kept walking until he was in the deepest and darkest part of the forest. He looked around. He saw trees and rocks. He said he sit down and rested his back against a big oak tree. He quickly fell into a deep sleep. He woke up with a groan, feeling something strange. Scratching his chin, he looked down his nose to discover that he had grown a huge white beard. He ran his fingers. Okay. So your first paragraph is, your second chapter is first paragraph is the end of this page. The page number is 16. Okay. Now we explain it. What is the written about your book's poem? Book's story. Okay. So let's start. What is the title of Rip Van Winkle? Rip is a man, Winkle is a woman. Okay, husband wife. The story of about the husband wife. क्या बोला है वो? Rip Van Winkle was the most popular man in his little town. In the sense, Rip कौन है? Rip एक man है. उनकी town में वो बहुत popular है. ठीक है? No one in town had the bad things to say about him. उनके बारे में टाउन के सारे लोग कोई भी एक गलत वार्ड या फिर बैड बात नहीं बोलते हैं उनके बारे में. He hated to do chores and was everything good at getting out of them. वो हर रोज एक काम करने के लिए, वह जो रेगुलर हम हैबिट काम करते हैं वो करने के लिए वो बहुत लेजी हैं. इन द सेंस पसंद नहीं करते हैं. Once Mrs. Winkle had given him a broom. Once, गोटे दिनों कौन है, क्या हुआ? एक दिन मिसेस विंकल, मतलब रीप का जो वाइफ है, मिसेस विंकल क्या किए, उनको एक झाड़ू दिए. ठीक है? और क्या बोले? टू स्वीप द बेडरूम. बेडरूम को झाड़ू करने के लिए मिस्टर रीप को बोले. व्हेन सी केम टू बैक टू चेक, सी सो दैट ही वाज आउटसाइड इन द यार्ड. ओके, जब वो चेक करने के लिए आए कि वो झाड़ू कर रहे हैं कि नहीं बेडरूम, वो देखे कि मिस्टर यार्ड ग्राउंड में, मतलब घर के बाहर ही, बाउंड्री के भीतर में ही जो गार्डन होता है, जो फील्ड होता है, वहां पे वो जाके पिलो कवर को ऐसे हवा में उड़ा रहे हैं, जैसे काइट को उड़ाते हैं वैसे उड़ा रहे हैं, फ्लाइंग देयर बेड कवर लाइक ए काइट. ओके, देयर वाज नथिंग रीप लाइक बेटर देन ए नाइस नैप इन द मिडिल ऑफ द डे. तभी डे का मिडिल, इन द सेंस आफ्टरनून हो गया था. सो रीप मन ही मने सोच रहे थे, अभी तो आफ्टरनून हो गया तो मैं क्या करती हूँ, मैं थोड़ा सा छोटा वाला जो नींद आता है ना, छोटी सी सट टाइम के लिए जो नींद आता है वो मैं सो जाती हूँ. ठीक है? व्हेनेवर हिज वाइफ कॉट हिम नैपिंग, जब उनके वाइफ आई उनको उठाने के लिए,
तो वो क्या किए, सी वुड स्टार्टेड यलिंग एट हिम एंड वुड कॉल हिम लेजी यूजलेस। जब उनके वाइफ आके देखे कि वो सो गए हैं मिस्टर इट्स, तो बोले कि आप बहुत लेजी हो, आप बहुत यूजलेस हो, किसी काम के नहीं हो। आप अभी मैंने आपको बेडरूम का झाड़ू पोछा करने के लिए बोला और आप सो रहे हो। फिर क्या हुआ, वन सनी आफ्टरनून मिसेस विंकल टोल्ड हर हस्बैंड टू गो इनटू द वुड्स एंड चॉप सम फायरवुड। एक दिन मिसेस विंकल क्या बोले उनके हस्बैंड को कि जाओ फॉरेस्ट में जाओ, जाके थोड़ा सा वुड, इन द सेंस क्या, लकड़ी लेके आओ जलाने के लिए, ठीक है, चूल्हा जलाने के लिए लकड़ी लेके आओ। फिर क्या हुआ, ही टुक हिज एक्स विद अ हैंडल मेड ऑफ वुड एंड मार्च्ड ऑफ। क्या हुआ, वो निकल गए फॉरेस्ट के लिए किसके साथ, एक एक्स, एक्स इन द सेंस क्या बोलते हैं, जो आयरन के होता है ना काटने में, जो हेल्प करते हैं, लकड़ी काटते हैं, एक्स होता है, उसको लेके वो फॉरेस्ट के अंदर चले गए, ठीक है। फिर क्या हुआ, He kept walking until he was in the deepest and darkest part of the forest. वो चलते चलते एकदम dark and deep area में चले गए, ठीक है। और क्या हुआ, वहाँ पे वो जब देखे कि चारों तरफ rock and mountains tree है। जंगल के अंदर क्या था, पत्थर था, पेड़ था, माउंटेन था, ये सारा देखे। फिर बहुत सुंदर सुंदर हवा चल रही थी, तो फिर वो सोचे क्या कि अभी तो मैं आई हूँ, थक गई हूँ चल चल के, मैं थोड़ा सा सो जाता हूँ, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर हुआ ही क्विकली फॉल इनटू ए डीप स्लीप। वो सडनली मतलब जल्दी जल्दी में सो गए, एकदम डीप स्लीप में, मतलब गहरी नींद में वो सो गए। ही वक अप विद ए ग्रोन, ठीक है। अच्छा, जब आप उठते हो, groan in the sense deep pain, जैसे आपको कुछ हुआ था या फिर आपका बॉडी पेन हो रहा है, उस रिएक्शन में वो उठे मिस्टर रीव्स, ओके, ठीक है। फिर क्या हुआ, फीलिंग समथिंग स्ट्रेंज स्क्रैचिंग हिम चेन। क्या हुआ, जो उनका चीन है वो स्ट्रेचिंग करने लगा, मतलब वो दर्द होने लगा, ऐसे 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 वो स्ट्रेचिंग करने लगा, यहाँ पे दर्द हुआ सडनली, ठीक है। He took down his nose to discover that he had grown a huge white beard. ठीक है, वो क्या देखे, उनका नोज, यहाँ पे देखिए पिक्चर में है, इनका नोज थोड़ा सा लंबा हो गया है और नोज के नीचे बियर्ड, दाढ़ी और मूछे व्हाइट कलर की हो गए हैं। He ran his fingers, और क्या है, उनका फिंगर्स थोड़ा बड़ा बड़ा हो गया है। वो जब सोके उठे जंगल में, देखे उनका नाक बड़ा हो गया, फिंगर बड़ा हो गया, उनका बियर्ड, मूछ, दाढ़ी सब व्हाइट कलर का हो गया था, ठीक है। इतना ही आज की क्लास में डिस्कशन करेंगे, इन आवर नेक्स्ट क्लास वी डिस्कस अनदर पेजेस, ओके, थैंक यू।